से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है। मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा मुझसे पहले जा रहा है। कौन कौन मदीना पाक जाना चाहता है? माशाल्लाह सभी जाना चाहते हैं, लेकिन देखिए हम लाख चाहें हम अभी चले जाएं, कल चले जाएं, परसों, हफ्ते, अगले हफ्ते, महीने, हमारे चाहने से तो कुछ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ मर्ज़ी नहीं चलती किसी की, यहाँ मर्ज़ी चलती किसी की। क्यों? क्योंकि मदीने वाला ही बुलवा रहा है, मदीने वाला ही बुलवा भी तू अपने साथ ले जा। मेरा दिल भी तू अपने साथ ले जा। अकेला तू अकेला क्यों मदीने जा रहा है? और नमियाँ कि ये बतला रही है, नमियाँ की बढ़ती जा रही है। यकीनन फिर बुलावा आ रहा है। और सुनिए पांचवा शेर, पांचवा लेकिन बहुत बड़ा और अफाकी शेर। ये चक्की सईदा की चल रही है, ये चक्की सईदा
आबिदा साजिदा जाहिदा या सैयदा ये चक्की सैयदा की चल रही है। ज़माना जितना लंगर खा रहा है, ज़माना जितना लंगर खा रहा है, ज़माना जितना लंगर खा रहा है। शाह जी, ज़माना जितना लंगर खा रहा है, हम पे सदका गराम है आरिफ। हम सैयदों पे सदका गराम है आरिफ। जिन पे सदका, जिन पे सदका, जिन पे सदका हराम है आरिफ, वो भी ज़हरा का सदका खाते हैं। ज़माना उनका सदका सदका ज़बीबे बेनवा, ज़बीबे बेनवा, ज़बीबे खुशनवा, ज़हरा के सदके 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 ज़बीबे खुशनवा, ज़हरा के सदके बाखुदा। ज़माने भर में इज्जत पा है, ज़माने भर में इज्जत पा खालिद सैयदा ज़हरा का नौकर, वो देखो सुए जन्नत जाते, जन्नत जा